हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। ये है सैमसंग वॉशिंग मशीन का डबल डोर इनलेट वाल। इसकी मार्केट में रिटेल प्राइस रहेगी 350 से लेके 450 तक। उससे ज़्यादा इसकी रिटेल प्राइस नहीं रहेगी। और मैंने ये चैनल बनाया है कि मैं इसी वॉशिंग मशीन के हर एक पार्ट्स की रिटेल प्राइस रिवील कर सकूं। सो आप किसी रिटेल पार्ट्स की प्राइस जानना हो तो कमेंट कर सकते हो। प्लीज़ वीडियो को शेयर